हाँ जी, नमस्कार जी। मेरा नमस्कार। नाम मेरा नाम मंजीत है और हम हेल्दी इंडिया और वेल्दी इंडिया वैदिक के मिशन को पूरे ऑल इंडिया में प्रमोट कर रहे हैं। आज हमारे बीच में हमारे भाई जी हैं, ब्रह्मदास भाई जी लिद्रौर से हैं। बट ब्रह्मदास भाई जी को हमने वैदिक नाइन का फूड सप्लीमेंट दिया था, वैदिक नाइन 636 तीनों चीज़ें दी थी। और मैं ब्रह्मदास भाई जी से जानना चाहता हूँ कि इन्होंने हमारा वैदिक का प्रोडक्ट यूज़ किया है, इनको क्या रिजल्ट मिल चुका है, इनको क्या प्रॉब्लम थी। भाई जी अपने बारे में बताएंगे। शुभ नाम आपका? जी सर, मेरा नाम ब्रह्मदास है जी। ब्रह्मदास जी। हाँ जी। जी, कहाँ से भाई जी आप? लद्रौर कला से सर। लितरौर कला से। जी। तो भाई जी आपको क्या प्रॉब्लम थी? सांस की प्रॉब्लम थी सर। सांस की प्रॉब्लम कितने टाइम से थी आपको? कोई 25 वर्ष से। 25 साल से आपको सांस की प्रॉब्लम थी। जी। और सांस की प्रॉब्लम किस तरह की थी आपको? क्या होता था सांस की प्रॉब्लम पे? सर जैसे कानों में साए साए की आवाज़ आनी, रेसा चलना। कानों में सनसनाहट हाँ जी। झुंझुनाहट की आवाज़ आती थी हाँ जी। और इससे चलता था। जी। और आपको एलर्जी टाइप सांस की प्रॉब्लम थी? हाँ जी। एलर्जी होती थी आपको? जी सर। अच्छा, 25 साल से आपको ये प्रॉब्लम थी सांस हाँ, की। सांस की तकलीफ थी बहुत। तो आपने वैदिक नाइन को कितना टाइम हो गया यूज़ करते हुए? 2 महीने हो गए सर। 2 महीने में? हाँ तो जी। आप 2 महीने में आपको क्या रिजल्ट मिल चुका है वैदिक नाइन यूज़ करने से? मैं ठीक हूँ सर, अब बिल्कुल ठीक हूँ। अब 2 महीने में आपकी सांस की प्रॉब्लम, जो एलर्जी टाइप सांस की प्रॉब्लम, ठीक हो चुकी है? हाँ जी। और जो कानों में सनसनाहट होती थी आपकी, वो बंद है सर, अब नहीं होती। वो भी बंद हो चुकी हाँ है? जी। तो आप देख रहे हैं कि आज भाई जी को इतना अच्छा ज़बरदस्त रिजल्ट मिल चुका है। उनको सांस की प्रॉब्लम थी, एलर्जी टाइप सांस की प्रॉब्लम थी, काफ़ी सालों से कानों में झनझनाहट होती थी और ऐसा था। तो ये सारी प्रॉब्लम जो है आज वैदिक नाइन का प्रोडक्ट यूज़ करने से ठीक हो चुकी है। तो भाई जी हम आपके स्वास्थ्य की मंगल कामना करते हैं। थैंक यू।